वीडियो ऑन करो, शिवम यादव वीडियो ऑन करो, अभिषेक वंशा वीडियो जल्दी ऑन द वीडियो छोड़ दे स्टार्ट है बहुत सॉरी फोन चार्ज वीडियो जल्दी करो होगा मैम प्लीज म्यूट एवरीवन गुड मॉर्निंग मैम question what are delays I was muted so I can't tell you the answer sorry for that मम्मी सोचो जी के मुझे कौन पढ़ाता होगा मैम यू आर नॉट ऑडिबल मैम प्लीज म्यूट एवरीवन वन थिंग क्वाइट यू फॉर योर टेलिंग मैम यू आर नॉट ऑडिबल यस मैम प्लीज म्यूट एवरीवन You are audible, but as many children are speaking, so that's why your voice cannot come to us. Yes, ma'am. Please mute everyone. मैम योर यू आर नॉट ऑडिबल एंड योर स्क्रीन इज नॉट मैम यू आर नॉट ऑडिबल We can hear your voice. Mam, your screen is not visible. You are not audible. Mam, you are not audible. एक यहाँ पे भी है मेरा बताओ ये
Okay, here. Now be quiet. Now let us very soon. This is a connectivity issue. That's why we are connected. We are getting connected slowly. You need to work hard, beta. You need to wait. I am always there. Right? So what happened, children? In the picture, have a look at the picture. What you can see, beta? You can see small children. They are polishing the shoes. Have a look. Have a look at the picture without noise. Have a look. Mom, picture is not audible. Okay. Yeah. I'm speaking quiet. Beta, this is a scene. Okay, children. I hope now audible. There are some connectivity issues, so you need to have patience. We are working for it. So I was trying to tell you something related to the inequality, children. Inequality is prevalent in the society in various ways. One thing is sometimes the small children, they are treated badly, they are insulted. People, it is there in mind that they are children, so they can be insulted. Let me remind you that dignity counts for everyone. Dignity has got importance for everyone. What do you mean by dignity? Dignity means because the respect. Dignity of oneself, that is the respect. For everyone, it is having some value and respect. Even respect that other person should treat that particular person with respect. अभी वो सॉरी रतिका मैम, मैं क्लास में हूँ,
और है ना, मैं क्लास ले रही हूँ, बस मेरा वही रिक्वेस्ट था कि आपसे वो जूम से फोन कर दिया था वो ऑपरेटर आयुष ही, बस मेरे आपसे रिक्वेस्ट है वो मेरा भेज दीजिएगा ठीक है, आई एम इन द क्लास। अच्छा थैंक यू, थैंक यू। For everyone, that happen to treat him or herself in a dignified manner, right? To now equality in Indian democracy. So it is our constitution. Let me tell you that has given us an important right, which is known as right to equality. The let me tell you that the parliament is the cornerstone of our democracy, and we are represented in the parliament through our elected representatives. So parliament hai beta, parliament mein hame democracy diya hai, parliament aur parliament में क्या होता है, जो आप लोग, जो हम सब लोग इंडियंस इलेक्ट करके चुनकर जो रिप्रेजेंटेटिव भेजते हैं, दे रिप्रेजेंट अस इन द पार्लियामेंट। ओके, सो व्हाट हैपेंड, गवर्नमेंट हैज ट्राइड टू इंप्लीमेंट इक्वालिटी इन वेरियस मैनर्स। सरकार ये, गवर्नमेंट ये कोशिश करती है बेटा कि जो इक्वालिटी है वो पूरी सोसाइटी में इक्वालिटी हो। फॉर दैट गवर्नमेंट हैज टेकन डिफरेंट स्टेप्स, मेनी स्टेप्स लेट मी टेल यू हैव बीन टेकन बाय द गवर्नमेंट टू इम्प्लीमेंट इन इक्वालिटी इन द सोसाइटी, सो दैट एवरीवन इज ट्रीटेड इक्वली। सो फर्स्ट इज थ्रू द लॉज and second through government program. There are two ways, दो तरीके हैं बेटा, दो तरीके हैं जिससे कि two methods through which our government tries to implement democracy equality. सरकार इक्वालिटी को सोसाइटी में लागू करना चाहती है, उसकी सरकार के पास दो तरीके हैं बेटा। एक है कोर्ट इनइक्वालिटी, अगर आपका जो राइट टू इक्वालिटी है जो कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है, अगर वो राइट आपको राइट टू इक्वालिटी अगर वो राइट आपका छीनता है, यानी आपको इक्वली method through which government tries to implement equality among the society is through various schemes. सरकार ने बहुत सारी बेटा स्कीम चलाई है ताकि लोगों को ये फील हो कि इक्वली उनका इक्वल ट्रीटमेंट हो रहा है। तो one such scheme is called mid-day meal scheme. What is that बेटा? Let me explain. खाना भोजन, तो मिड डे स्कीम इज ऑफ द वेरियस स्टेप ऑफ द गवर्नमेंट अंडर और गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल प्रोवाइड चिल्ड्रन जो सरकार की ज्यादा होती है बेटा, यहाँ पर वहाँ पर सरकार ने
so that the children from the poor family, they could have food to eat. So वो मिड डे मील स्कीम चलाई गई बेटे सरकारी स्कूलों में. What happened? Yes, now this is very actually just now I'm trying to say mid-day scheme is a scheme of the according to which the poor number of the enrollment in the schools increase. जो पढ़ने वाले बच्चों की संख्या थी, what was the result of mid day meal scheme? क्या रिजल्ट हुआ बेटा कि जो लोग बच्चे पढ़ते थे, they were from the poor family, they were starving, उनके पास उनके मम्मी पापा के पास उनको खिलाने के लिए खाना नहीं था. सरकार ने स्कूलों में खाना देना शुरू करा, तो the number of the enrollment, the number of admission से स्कूल में पढ़ते बच्चों का संख्या बढ़ गई. That was fine. So in spite of all these efforts to increase equality of opportunity, there continue to be differences in our country between the schools. हेलो सीमा मैम, सीमा मैम, सीमा मैम यू वर म्यूटेड एंड सेकंड वन आई एम नॉट म्यूटेड इट्स अ कंट्रोल आई हैव अनम्यूटेड यू नाउ स्टॉप आई कैन सी एंड टीचर टेकिंग केयर बी क्वाइट ये सब बाद में बीच में शुरू नहीं करो आई कैन सी प्लीज आप बी क्वाइट ठीक है बेटा. Now I made you the co-host of equality. Now, be quiet. So what happened, children? That in few countries, the issue of Meenakshi, be attentive, don't smile, and saying don't help. कुछ लोग अपने आप unmute होते हैं तो वो हंसी मजाक करने लगते हैं. Stop it. After this chapter, I'll be taking the test. So be attentive. रिकैप करेंगे चैप्टर का और फिर टेस्ट होगा. तो ध्यान से सुनो एंड सिट अलोंग द नोटबुक. आपको लगता है कोई पॉइंट इंपॉर्टेंट है तो नोट करो. मैं अभी आपको रिकैप करवा दूंगी. फाइन. तो बेटा क्या हुआ, नाउ थोड़ा सा रह गया, लेट अस फिर उसके बाद रिकैप रिवीजन करेंगे. फाइन. तो बेटा इनइक्वालिटीज अदर डेमोक्रेसीज, जो दूसरी कंट्रीज है ना बेटा, उसमें भी इनइक्वालिटी के केसेस आते हैं. लाइक पीपल, देर आर कंट्रीज इन द वर्ल्ड वेयर देर आर एग्जाम्पल ऑफ ill treatment of the people. सारे लोगों को ऐसा नहीं है कि right to equality has been given, so everyone is treated equally. There are instances, there are examples throughout the world where people are treated unequally. So one country is United States of America. Let me tell you some very important point related to this country.
in between United States of America, the African American. What do you understand by the term African American? आपको पता है ना अमेरिकन लोग अफ्रीका जाकर स्लेव लोगों को खरीदते थे. अफ्रीकन कंट्रीज बहुत गरीब थे ना, तो वहां से वो लोग स्लेव खरीद कर लाते थे अमेरिका में. तो वो धीरे धीरे वहीं पर बस गए. कहाँ बस गए? अमेरिका में. तो वो लोग जो कि डिसेंडेंट जिनके एंसेस्टर्स अफ्रीका के हैं बट दे आर सेटल्ड इन अमेरिका, दे आर नोन एज अफ्रीकन अमेरिकन. यू कैन राइट अफ्रीकन अमेरिकन आर द पीपल whose ancestors are from Africa, but they are living in America. Note down. Please sit along. Manishta, switch on the video. Please note down the important point. I'll be taking test after recap. Okay? So, क्या हुआ बेटा? That what happened? Rosa, I'll show you the picture as I am telling. I'm not able to show you just now. Something went wrong. There was a lady बेटा whose name was Rosa Parks. Just now I can't show you the picture, but next class I'll show you the picture. Right? So what happened, beta? In America, there was a lady whose name was Rosa Parks. She was an African American. वो एक African American lady थी, beta. What happened? Tired from a long day work, she refused to give up her seat on the bus to a white man on December 1955. क्या हुआ, beta? वो जो रोजा पास थी वो ट्रेवल कर रही थी बस से, वो बस से जा रही थी कहीं, तो वो बहुत थकी हुई थी, वो सीट पर बैठी थी. दिस इंसिडेंट हैपेंड ऑन अगस्त फॉर ऑन फर्स्ट दिसंबर 1955. रोजा पार्क में रिफ्यूज टू ऑफर सीट टू अ व्हाइट मैन. जो अमेरिकन लोग थे, रोजा पार्क वॉज अफ्रीकन, उसे मना कर दिया अमेरिकन को कि मैं थकी हुई हूं, मैं आई डोंट गिव यू अ सीट. तो क्या हुआ बेटा, फ्रॉम हर रिफ्यूजल दैट डे स्टार्टेड अ ह्यूज एजिटेशन. इट वॉज 1st दिसंबर 1955 व्हेन अफ्रीकन लेडी नेम वॉज रोजा पार्क, शी रिफ्यूज टू ऑफर टू गिव अ सीट टू अ व्हाइट मैन. सीधी से एक एजिटेशन शुरू हुआ. एजिटेशन माने लड़ाई शुरू हुई, रिवोल्यूशन, एक फाइट शुरू हुई किसके खिलाफ, अगेंस्ट द वाइट. अफ्रीकन लोग जो रह रहे थे बेटा अमेरिका, उन्होंने अपने अधिकारों के लिए एक आंदोलन, एक मूवमेंट शुरू करा. इट वॉज नोन एज सिविल राइट्स मूवमेंट. राइट, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, आप लोग अपनी नोटबुक में लिखो. राइट, राइट अ टर्म मीनाक्षी, लिखो बेटा सब लोग, सिविल राइट्स मूवमेंट. सिविल राइट्स मूवमेंट, द सिविल राइट्स, civil rights movement. This came to be known as the civil rights movement. When the African living in America, they started a fight to get their right in America. This movement came to be known as civil rights movement. जब अमेरिका में जो अफ्रीकन रह रहे थे बेटा, उन्होंने अपने अधिकारों के लिए एक लड़ाई शुरू करी. उस लड़ाई का नाम क्या था बेटा? Civil rights movement. क्या नाम था everyone? क्या नाम था? सिविल राइट मूवमेंट. मनीषा, व्हाट वाज द नेम ऑफ द मूवमेंट? मनीषा से समथिंग. मीनाक्षी, व्हाट वाज द नेम ऑफ द मूवमेंट स्टार्टेड बाय अफ्रीकन अमेरिकन? सिविल राइट मूवमेंट. आदर्श शुक्ला, सिविल राइट मूवमेंट वाज स्टार्टेड बाय द अफ्रीकन अमेरिकन. वेयर? इन अमेरिका. दे वर आस्किंग टू गिव देम द राइट. उस समय क्या होता था बेटा? Till 1st August 1955, उससे पहले क्या होता था अमेरिका में, जो अफ्रीकन थे ना उनको अधिकार नहीं दिए गए थे. वो खाली व्हाइट लोग जो अमेरिकन रहते थे उन्हीं को सारे अधिकार प्राप्त थे. इसलिए अफ्रीकन लोगों ने एक मूवमेंट, एक लड़ाई जिसको मूवमेंट कहते हैं, शुरू करा. एंड दिस मूवमेंट केम टू बी नोन एज सिविल राइट मूवमेंट. सो व्हाट हैपेंड बेटा? द सिविल राइट एक्ट ऑफ 1962 प्रोहिबिटेड डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ रेस, रिलीजन और नेशनल ओरिजिन. इसका इस लड़ाई का, सिविल राइट मूवमेंट का क्या रिजल्ट हुआ बेटा? व्हेन अ लॉन्ग फाइट कंटिन्यूड इन अमेरिका अगेंस्ट द अमेरिकन, जब अफ्रीकन ने लड़ाई करी तो उनको क्या मिला? एक एक्ट, एक कानून पास करा गया बेटा. उस कानून का नाम क्या था? द सिविल राइट एक्ट. और कब पास करा गया? 1964 में एक रूल बनाया गया. उस रूल ने विच प्रोहिबिटेड, उस रूल ने कहा कि किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव, चाहे रेसिस के बेसिस पर हो, आर ए सी, रेस माने बेटा फॉर एग्जांपल ब्लैक एंड व्हाइट,
काले काले और गोरों के बीच में कोई भेदभाव, दैट इज द मीनिंग ऑफ रेस. आई एम गिविंग यू द एग्जांपल ऑफ रेस. अराधा जस्ट वेट बेटा, रेस का मतलब काले और गोरे, एग्जांपल दे रही. तो दिस एक्ट व्हेन अ एक्ट नोन एज सिविल राइट पास हुआ बेटा इन अमेरिका, द ईयर वाज 1964. इट गेव द राइट टू ऑल अफ्रीकन. नाउ द इट वाज सेड दैट देयर वुड बी नो डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ रेस, रिलीजन और नेशनल ओरिजिन. कोई आदमी जो अमेरिका में रह रहा है, नेशनल ओरिजिन किसी भी नेशनैलिटी का हो, किसी भी नेशन का हो, किसी भी देश का हो, कोई भी रिलीजन, वेदर इज क्रिश्चियन और मुस्लिम और हिंदू, ऑल वुड बी गिविंग ट्रीटेड इक्वली. जैसे इंडिया में हुआ ना राइट टू इक्वालिटी के लिए बेटा, राइट टू इक्वालिटी कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया. अमेरिका में भी एक ऐसा ही सिविल राइट मूवमेंट हुआ जहां पर की लोगों ने, अफ्रीकन ने अपने अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी. दिस मूवमेंट केम टू बी नोन एज सिविल राइट मूवमेंट. आई होप दिस इज क्लियर. फाइन. नाउ चैलेंज ऑफ डेमोक्रेसी, हियर आई एम. देन आई एम टू बेटा द स्ट्रगल फॉर द रिकग्निशन ऑफ ऑल पर्सन एज इक्वल फॉर देयर डिग्निटी शुड बी मेंटेन. एवरी वन शुड गेट इक्वल रेस्पेक्ट. अभी चलो, नाउ लेट मी क्लैरिफाई द डाउट एंड लेट मी आस्क यू फ्यू क्वेश्चन. अभी आप लोग चुप बैठोगे, वंस आई अनम्यूट यू स्टार्ट शाउटिंग, दैट वोंट हेल्प. अभी मैं आपका डाउट क्लैरिफाई करूंगी. मैम नहीं, आपका हाथ ऊपर था, बताओ बेटा व्हाट यू वांट टू आस्क. हेलो, क्या पूछना है, पूछो बेटा. मैम उदित क्या पूछना है पूछो बेटा. आपको समझ में आया बेटा? प्रिया तिवारी, प्रिया मेरे को आपसे कनेक्टिविटी नहीं हो पाता प्रिया से. आई लव टू आस्क मैम, कैन यू हियर मी? आवाज आ रही बेटा? प्रिया आप मुझे बताओ तुम. प्रिया, प्रिया मुझे आंसर बताओ बेटा. कैन यू हियर, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द सिविल राइट्स? African American people started a movement for their rights, yes. This movement came to be known as civil rights movement. Anshika, answer beta. Anshika, what do you understand by the civil rights movement? I'm gonna answer. Yes, yes, bolo. Ma'am, it is the right start. It was the right started in African between the discrimination of black and white. Ma'am, may I tell? But you are trying to answer. Aap answer dere beta, thoda sa English hai karna. A movement started by the African American in order they were demanding to give them their rights. This movement came to be known as the name of
मैम सिविल राइट मूवमेंट वॉज द मूवमेंट विच वॉज स्टार्टेड इन द यूनाइटेड स्टेट्स फॉर एंड इट वॉज स्टार्टेड फॉर एफ्रिकन अमेरिकन डिस्क्रिमिनेशन. तो मम्मी कहते आंसर दो बेटा. मैम मैं आंसर. मैम द सिविल राइट मूवमेंट सिविल राइट मूवमेंट इज अ मूवमेंट विच वॉज स्टार्टेड बाय अफ्रीकन अमेरिकन इन द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका फॉर देयर राइट्स ऑन द बेसिक ऑफ रेस. Civil Rights Act to give them their right was passed here. Ma'am, Ma'am, 1964. I'm 1964. Adult franchise. Excuse me, ma'am. Ma'am, adult franchise means all the adult citizens of the country should have their right to vote. Ma'am, the right to vote. Ma'am, right to vote. Okay, that's good. Ma'am, universal adult franchise is the right to vote given to the adults when the people are from 18 years or above 18 years. Google. Ma'am. I'm not speaking from Google. Adult franchise, all the adult citizens should have their right to vote. Now, we are math is going to be over now. From now onwards, you need to send the homework on this thing, Adunex. How it is to be done? One video has been shared on the particular group. You need to check it better. Fine. From now onwards, you will be sending the video. You will be sending the homework through Adunex. How you need to see the video which has been shared on all the respective groups. Vanshika, what happened? Okay. Fine. Ma'am, I was saying due to connectivity problem, you was asking question from me, so I it was disconnected, so I was sorry for that. Abhi answer do. What was civilized movement? Ma'am, that was the movement in which the all the citizens were worked equally for their rights. रविंद्रनाथ टैगोर का बर्थडे आने वाला है. रविंद्रनाथ टैगोर का बर्थडे आने वाला है 7 मई को. I don't care. Hey, ma'am.
Any question, raise your hand. Thanks.